सर्दियों का सीजन आ गया है। ऐसे में छींक आना एक आम गतिविधि है, परंतु छींक से अब सवाल ये उठता है कि आखिर छींकते वक्त हमारी आंखें क्यों बंद हो जाती है। क्या आपने कभी इसके पीछे के कारण के बारे में सोचा है? अगर नहीं तो घबराइए नहीं, हम आपको बताते हैं। दरअसल जब आप छींकते हैं तो आपका मस्तिष्क हर तरह के अवरोध को हटाने का निर्देश देता है। ऐसे में सबसे ज्यादा दबाव नाक, कान और मुंह पर ही पड़ता है। तो जानकारी के लिए आपको बता दें कि हमारे शरीर में ट्राइजेमिनल नाम की एक तंत्रिका होती है, जिसकी मुख्य भूमिका होती है छींकने में। दरअसल इसी तंत्रिका के जरिए ही हमारी आंखें, मुंह और नाक को नियंत्रित किया जाता है। तो ऐसे तमाम रोचक तथ्यों के बारे में जानने के लिए देखते रहिए आपकी अधीरा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।